व्हाट्स इन साइलेंट एफएम रेडियो। एफएम रेडियो जब भी स्टार्ट करते हो तो नॉइज जैसा आवाज क्यों आता है? इतना पुअर कनेक्शन क्यों होता है? क्यों आपको एंटीना की मदद लेनी पड़ती है? पर सोचा है क्यों आजकल तो इंटरनेट वाईफाई जैसी टेक्नोलॉजीज आ चुकी हैं, तो एफएम की कनेक्टिंग टेक्नोलॉजी में वाईफाई क्यों नहीं यूज किया गया? वाईफाई, ब्लूटूथ, इंटरनेट, ब्रॉडबैंड ये सब रेडियो वेव टेक्नोलॉजी से काम करते हैं। एफएम की सिग्नल स्ट्रीमिंग रेंज अपने टावर से 50-60 किलोमीटर तक होती है, तो एफएम के कनेक्शन को अभी तक इम्प्रूव क्यों नहीं किया गया? दोस्तों, जैसे एक टेक्नोलॉजी है एफएम की और एक टेक्नोलॉजी है ब्लूटूथ या वाईफाई की, अगर हम एफएम में इंटरनेट जैसी एडवांस टेक्नोलॉजी यूज करेंगे तो एफएम की टेक्नोलॉजी का अस्तित्व ही मिट जाएगा। वो तो इंटरनेट पर ही हो गया ना। इसलिए अभी तक एफएम की नॉइज सिग्नल्स को एंटीना की मदद से इम्प्रूव करना ये सब होता आ रहा है। सब्सक्राइब फॉर नॉलेजेबल वीडियो।